नमस्कार, आप देख रहे हैं दैनिक सवेरा टीवी और मैं हूं पुणे से भूपिंदर सिंह। पिछले 2 दिनों से लगातार जम्मू कश्मीर के अन्य जिलों की तरह सीमावर्ती जिला पुंछ में भी मैदानी इलाकों में जहां बारिश हो रही है, वहीं पीर पंजाल सहित मऊ रोड पर भी भारी बर्फबारी हो रही है, जिस कारण मौसम में काफ़ी गिरावट आई और मौसम ठंड का एहसास शुरू हो गया है। और जम्मू कश्मीर के सीमावर्ती जिला राजौरी, पुंछ और शोपियां को कश्मीर से जोड़ने वाली ऐतिहासिक मऊ रोड पर भारी बर्फबारी और मऊ रोड के मानसा क्षेत्रों में मोड़ों पर जो स्लाइडिंग हुई थी, उसके बाद जो सोमवार रात्रि से मऊ रोड पर यातायात को बंद कर दिया गया था। उसको यातायात को वापस बहाल करने के लिए जैसे ही सुबह मौसम में थोड़ा साफ हुआ है, बर्फबारी कम हुई है, बारिश में थोड़ी देर के लिए रुकी है, तो ट्रैफिक पुलिस विभाग और मऊ रोड अथॉरिटी की तरफ से मऊ रोड पर जेसीबी और स्नो कटर के साथ जो मऊ रोड से बर्फ हटाने का काम शुरू किया गया है। और वहीं मानसा के जो पहाड़ी क्षेत्र है जहां पर स्लाइडिंग हुई थी, उसको भी साफ किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द मऊ रोड पर यातायात बहाल किया जा सके। नमस्कार, आप देख रहे हैं दैनिक सवेरा टीवी और मैं हूं पुणे से भूपिंदर सिंह। पिछले 2 दिनों से लगातार जम्मू कश्मीर के अन्य जिलों की तरह सीमावर्ती जिला पुंछ में भी मैदानी इलाकों में जहां बारिश हो रही है, वहीं पीर पंजाल सहित मऊ रोड पर भी भारी बर्फबारी हो रही है, जिस कारण मौसम में काफ़ी गिरावट आई और मौसम ठंड का एहसास शुरू हो गया है। और जम्मू कश्मीर के सीमावर्ती जिला राजौरी, पुंछ और शोपियां को कश्मीर से जोड़ने वाली ऐतिहासिक मऊ रोड पर भारी बर्फबारी और मऊ रोड के मानसा क्षेत्रों में मोड़ों पर जो स्लाइडिंग हुई थी, उसके बाद जो सोमवार रात्रि से मऊ रोड पर यातायात को बंद कर दिया गया था। उसको यातायात को वापस बहाल करने के लिए जैसे ही सुबह मौसम में थोड़ा साफ हुआ है, बर्फबारी कम हुई है, बारिश में थोड़ी देर के लिए रुकी है, तो ट्रैफिक पुलिस विभाग और मऊ रोड अथॉरिटी की तरफ से मऊ रोड पर जेसीबी और स्नो कटर के साथ जो मऊ रोड से बर्फ हटाने का काम शुरू किया गया है। और वहीं मानसा के जो पहाड़ी क्षेत्र है जहां पर स्लाइडिंग हुई थी, उसको भी साफ किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द मऊ रोड पर यातायात बहाल किया जा सके। नमस्कार, आप देख रहे हैं दैनिक सवेरा टीवी और मैं हूं पुणे से भूपिंदर सिंह। पिछले 2 दिनों से लगातार जम्मू कश्मीर के अन्य जिलों की तरह सीमावर्ती जिला पुंछ में भी मैदानी इलाकों में जहां बारिश हो रही है, वहीं पीर पंजाल सहित मऊ रोड पर भी भारी बर्फबारी हो रही है, जिस कारण मौसम में काफ़ी गिरावट आई और मौसम ठंड का एहसास शुरू हो गया है। और जम्मू कश्मीर के सीमावर्ती जिला राजौरी, पुंछ और शोपियां को कश्मीर से जोड़ने वाली ऐतिहासिक मऊ रोड पर भारी बर्फबारी और मऊ रोड के मानसा क्षेत्रों में मोड़ों पर जो स्लाइडिंग हुई थी, उसके बाद जो सोमवार रात्रि से मऊ रोड पर यातायात को बंद कर दिया गया था। उसको यातायात को वापस बहाल करने के लिए जैसे ही सुबह मौसम में थोड़ा साफ हुआ है, बर्फबारी कम हुई है, बारिश में थोड़ी देर के लिए रुकी है, तो ट्रैफिक पुलिस विभाग और मऊ रोड अथॉरिटी की तरफ से मऊ रोड पर जेसीबी और स्नो कटर के साथ जो मऊ रोड से बर्फ हटाने का काम शुरू किया गया है। और वहीं मानसा के जो पहाड़ी क्षेत्र है जहां पर स्लाइडिंग हुई थी, उसको भी साफ किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द मऊ रोड पर यातायात बहाल किया जा सके।